अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम बात करेंगे 29 जुलाई 2026 और बात करेंगे हम मुंजी के रेट्स के बारे में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि पाकिस्तान में जो अभी की सिचुएशन चल रही है, जो राइस जोन एरिया, वहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लड की कह लेंगे सूरत हाल है। बहुत सारा एरिया तो नहीं हम कह सकते, लेकिन कोई 100 में से कोई 40% जो है वो एरिया अफेक्टेड है। तो उसमें जो ज़्यादा मेजर जो है वो कह लेंगे गुजरांवाला वाली साइड जो है, कामों की शेखपुरा वाली जो साइड है वो ज़्यादा अफेक्टेड है, मुरीद के वाला जो एरिया है। और उसके अलावा अगर हम बात करें हाफिज़ाबाद का कुछ एरिया कह लेंगे वो है, और वांडो वाली साइड है। तो इसी तरह से जो है कुछ सियालकोट का भी एरिया है, नारोवाल नारंग वाली साइड जो है वो अफेक्टेड है, शकरगढ़ वाली जो साइड है वो अफेक्टेड है। तो पानी बहुत ज़्यादा आया जिसकी वजह से जो राइस है उसकी जो फसल है उसको नुकसान पहुंचा है। तो आज हम बात करेंगे ये जिस एरिया में जो मुंजी बच गई है, अब वो कुछ जो लोग हैं वो दोबारा हमसे रब्ता कर रहे हैं कि हमें लाभ जो है वो दोबारा लगानी चाहिए या नहीं, सीज़न कैसा रहेगा। तो ये इस जो आज बात करेंगे इसमें सर दो सूरत हाल है। एक तो कह लें कि अगर अभी भी आपके एरिया जो भी है आपका अफेक्टेड एरिया, वहाँ पे अभी भी बहुत ज़्यादा पानी है, तो उसमें तो ओबियसली मुंजी नहीं लगेगी अभी। लेकिन जहाँ पे पानी अब उतर चुका है और वो लोग अगर हमसे रब्ता करें तो उनके लिए हमारी यही रिकमेंडेशन है कि अगर आपको कोई पनीरी मिल रही है कह लें कि रीज़नेबल प्राइस में, तो या आपने अभी अपनी पनीरी आपके पास है तो आप लाजमी लगा लीजिएगा। उसमें यह है कि आपको जो मुंजी का रेट है वो इंशाल्लाह अच्छा मिल जाएगा। कह लें कि मुंजी का जो सीज़न है वो बिल्कुल सेम लाइक लास्ट ईयर जैसा ही होगा। जैसे आप लोगों को 1509 का जो रेट है वो 4200-4500 तक मिलता रहा है। PB7 या सुपर बासमती का जो रेट है वो आप लोगों को 5500 तक भी मिलता रहा है। तो इसी तरह का सेम लाइक वैसे ही सीज़न होगा। तो बहुत सारे ऐसे भी लोग होंगे जो कि वो कहते हैं कि हमें जो है समझ नहीं आती, इतने मतलब दोबारा जो हमारा एरिया अफेक्टेड हो गया हम दोबारा उसमें मुंजी लगाएं। तो वो कोई और फसल अगर उसमें देखना चाहते हैं, कोई फोडर के तौर पर अगर कोई और लगाना चाह रहे हैं उसमें, तो वो लगा सकते हैं। लेकिन अगर कोई मुंजी भी लगाता है तो उसको फ़ायदा इंशाल्लाह होगा, रेट अच्छा मिल जाएगा। अगर आप लोग लगाते हैं तो आप नुकसान में कम से कम नहीं जाएंगे, कम ब्रेक इवन पे तो आप लाजमी होंगे। और हाँ, इंशाल्लाह यही होगा कि अल्लाह ताला से उम्मीद अच्छी रखनी चाहिए कि आप लोगों को प्रॉफिट होगा मुंजी के सीज़न में। तो टाइम वेस्ट ना कीजिएगा, टाइमली जो है वो अपनी जो है दोबारा लाभ जो अगर लगाना चाह रहे हैं। गुजरांवाला एरिया से मैं जो लोगों का बताऊं तो उन्होंने बहुत ज़्यादा लोगों ने हमसे रब्ता भी किया, इवन लाभ वगैरह भी हमसे ली। और ये सारी मतलब यहाँ पे मैंने इस चीज़ फेस किया कि लोग दोबारा इससे लगा भी रहे हैं। और ज़्यादा एरिया नहीं, अगर किसी के 10 एकड़ हैं तो वो 5 उसमें से लगा रहा है। 5 एकड़ जो है वो कह रहा है कि मेरे बच गए हैं, या उसमें से पानी ख़त्म हो गया, या वो पानी गुजर के आगे आ गया। इसी तरह से कोई 100 एकड़ वाला है तो वो भी हाफ़ या कह लें कि 25 एकड़ जो है वो लगा रहा है। तो आप लोग लाजमी लगाएं, इंशाल्लाह आप लोगों को इससे फ़ायदा होगा।